तो पोको ने लॉन्च कर दिया है पोको F5 इंडिया में। तो इसका जो स्पेसिफिकेशन है वो मैं प्रोसेसर के साथ शुरू करने वाला हूँ। जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन 7 Gen 2 वाला जो है वो प्रोसेसर है, और 67 वाट का चार्जर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, फास्ट चार्जर। 6.67 इंचेस का फुल HD प्लस एमोलेड स्क्रीन है जो 12 बिट कलर्स को सपोर्ट करता है। और उसके साथ ये जो बिल्ड आप लोग देख रहे हो ये पॉलीकार्बोनेट बिल्ड में है, और जो कैमरा भी है उसका भी स्पेसिफिकेशन ठीक ठाक है, मतलब OIS है, 64 मेगापिक्सल का कैमरा है ये, और एक कलर वेरिएंट है, और इसके साथ 5000 मिली एम्पियर बैटरी आप लोग को देखने को मिल जाएगा। तो परफॉर्मेंस जो है वो बहुत ही बढ़िया है, और जो प्राइस पॉइंट में ये लॉन्च हुआ है वो भी ठीक ठाक है।